मेरी एक बुरी आदत है, मैं किसी को दिल से निकाल ही नहीं पाता, भले उसने मेरे साथ कितना ही बुरा क्यों ना किया हो। जो जगह जिसकी जैसी थी दिल में वो वैसी ही रहती है, चाहे वो हो जिंदगी में या चला गया। मैंने अपनी तरफ से हमेशा रिश्ते संभालने की कोशिश की है, पर मुझ में ही कुछ तो है जो मुझे सबसे दूर कर देता है। मुझे जब लगता है ना कि अब हमारी कहानी शुरू होने वाली है, तब तक तो वो शख्स मुझे छोड़ चुका होता है और मुझसे नहीं होता मूव ऑन। शायद मूव ऑन, ये लेट इट गो सब कहने की बातें हैं। लोग कहते हैं तू दिल वगैरह मत लाया कर बीच में।